सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने स्टडी सर्कल 247 चैनल को और बेल आइकन को दबाइए ताकि आप भी प्रतिदिन कुछ नया नया सीख सकें। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? इसमें ऑप्शन ए दिया हुआ है लार ग्रंथि, बी थायराइड, सी यकृत और डी दिया हुआ है आमाशय। तो इसका सही आंसर है सी यकृत, अर्थात यकृत शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। सेकंड क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2, मनुष्य में मादा जनन अंग किस हार्मोन का स्राव करता है? ऑप्शन ए एस्ट्रोजन, बी प्रोजेस्टेरॉन, सी रिलैक्सिन और डी दिया हुआ है कि सारे कथन सत्य हैं। तो इसका सही आंसर है सी रिलैक्सिन। मनुष्य में मादा जनन अंग से रिलैक्सिन नामक हार्मोन का स्राव होता है। थर्ड क्वेश्चन है, मनुष्य में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? ऑप्शन ए सेरिब्रम, बी थायराइड, सी सेरिबेलम और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ए सेरिब्रम। मनुष्य में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण सेरिब्रम के द्वारा होता है। फोर्थ क्वेश्चन, शरीर का तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है? स्पाइनल कार्ड में, सेरिबेलम में, हाइपोथैलेमस में या पिट्यूटरी ग्रंथि में? तो इसका सही आंसर है हाइपोथैलेमस। शरीर का तापक्रम हाइपोथैलेमस में नियंत्रित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? ए कूटपाद के द्वारा, बी कोशिका मुंह के द्वारा, सी सीलिया के द्वारा या फिर डी गुदाद्वार द्वारा? इसका सही आंसर है ए कूटपाद के द्वारा। अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण कूटपाद के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? ए पेप्सिन, बी ट्रिप्सिन, सी टाइलिन, डी कैमोट्रिप्सिन? तो इसका सही आंसर है सी टाइलिन। टाइलिन एंजाइम जो है लार में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा मनुष्य श्वास ग्रहण करता है तथा छोड़ता है वह क्या कहलाता है? श्वसन, श्वासोच्छ्वास, प्रश्वास, निःश्वसन? तो इसका सही आंसर है श्वासोच्छ्वास। मतलब वह प्रक्रिया जिसके द्वारा मनुष्य श्वास को ग्रहण करता है और छोड़ता है वह श्वासोच्छ्वास प्रक्रिया कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः किसका उपयोग करती है? अमीनो अम्ल का, ग्लूकोज का, वसा अम्ल का या सुक्रोज का? तो इसका सही आंसर है ग्लूकोज। ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः ग्लूकोज का उपयोग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अभिक्रिया द्वारा पौधों में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है? किण्वन के द्वारा, विसरण के द्वारा, दहन के द्वारा या फिर प्रकाश संश्लेषण के द्वारा? तो इसका सही आंसर है विसरण। विसरण अभिक्रिया द्वारा पौधों में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं तक पहुंचता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वसन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति क्या होती है? विघटन, दहन, परिवर्तन या संश्लेषण? तो इसका सही आंसर है विघटन। श्वसन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति विघटन होती है। पौधे में स्थानांतरण का मुख्य रूप कौन सा है?
ग्लूकोज, स्टार्च, सुक्रोज, प्रोटीन। तो इसका सही आंसर है सी, सुक्रोज। खाद्य पदार्थों का पौधों में स्थानांतरण का मुख्य रूप सुक्रोज है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है? 90/60, 120/80, 200/130 या 140/160? तो इसका सही आंसर है 120/80। एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप 120/80 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली को क्या कहते हैं? पियामीटर, मीटर, ड्यूरामीटर, एरेक्नोइड? इसका सही आंसर है ड्यूरामीटर। मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली ड्यूरामीटर कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के सूंघने की क्षमता को कौन नियंत्रित करता है? ऑप्टिक पाली, घ्राणेंद्रिय पाली, सेरिब्रम, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है घ्राणेंद्रिय पाली। मनुष्य के सूंघने की क्षमता को घ्राणेंद्रिय पाली नियंत्रित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र क्या है? सेरिबेलम, हाइपोथैलेमस, सेरिब्रम, स्पाइनल कॉर्ड? तो इसका सही आंसर है सेरिब्रम। मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र सेरिब्रम है। नेक्स्ट, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित रहता है सोमेस्टोटेनिन के कारण, ग्लूकागन के कारण, गैस्ट्रिन के कारण, इंसुलिन के कारण? तो इसका सही आंसर है डी, इंसुलिन के कारण। रक्त में ग्लूकोज की मात्रा इंसुलिन के कारण नियंत्रित रहती है। ऑक्सीजन है वसा, कार्बोहाइड्रेट, एंजाइम, हार्मोन? तो इसका सही आंसर है एंजाइम। ऑक्सीजन एंजाइम है। जैव प्रक्रम के अंतर्गत कौन आता है? पोषण, उत्सर्जन, श्वसन, इनमें से सभी? तो इसका सही आंसर है सभी। मतलब जैव प्रक्रम के अंतर्गत पोषण, उत्सर्जन एवं श्वसन, ये सभी क्रियाएं आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोबर छत्ता किसके अंतर्गत आता है? परजीवी, स्वपोषी, मृतजीवी, पराशरी? तो इसका सही आंसर है मृतजीवी। गोबर छत्ता मृतजीवी के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में सामान्यतः कार्बन डाइऑक्साइड पाया जाता है 78%, 21%, 4% या 0.03%? तो इसका सही आंसर है 0.03%। वायुमंडल में सामान्यतः कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा 0.03% है। छाया में पनपने वाले पौधे को क्या कहते हैं? इसका सही उत्तर है सियोकाइट्स, अर्थात छाया में पनपने वाला पौधा सियोकाइट्स कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य में मुख्य श्वसन अंग क्या है? सही उत्तर है फेफड़ा। मनुष्य में मुख्य श्वसन अंग फेफड़ा होता है। निम्न में से कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित है? सही उत्तर है बी और सी दोनों, अर्थात टीबी, निमोनिया। टीबी और निमोनिया श्वसन तंत्र से संबंधित बीमारियां हैं। उच्च रक्तचाप की अवस्था क्या कहलाती है?
सही उत्तर है हाइपरटेंशन, अर्थात उच्च रक्तचाप की अवस्था को हाइपरटेंशन के नाम से जाना जाता है। मछलियों में उत्सर्जी पदार्थ क्या होते हैं? इसका सही उत्तर है अमोनिया। मछलियों में उत्सर्जी पदार्थ अमोनिया होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधे में आवश्यकता से अधिक जल किस प्रक्रिया द्वारा बाहर निकाला जाता है? अवशोषण, वाष्पोत्सर्जन, उत्सर्जन, प्रकाश संश्लेषण। सही उत्तर है वाष्पोत्सर्जन। पौधे में आवश्यकता से अधिक जल को वाष्पोत्सर्जन के द्वारा बाहर निकाले जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसे प्रकाश संश्लेषी अंगक कहते हैं? सही उत्तर है पत्ती। पत्ती को पौधों में प्रकाश संश्लेषी अंगक कहते हैं। पौधे में गैसों के आदान प्रदान के लिए क्या रहते हैं, अर्थात गैसों में आदान प्रदान का काम कौन सा अंग करता है पौधों में? सही उत्तर है रंध्र। रंध्र जो है पौधों में गैसों के आदान प्रदान के लिए रहते हैं। फेफड़ा का आकार क्या होता है? सही उत्तर है शंक्वाकार। फेफड़े का आकार शंक्वाकार होता है। भोजन का पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया है? सही उत्तर है उपचयन। भोजन का पाचन एक उपचयन अभिक्रिया है। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें ताकि इस तरह के और भी वीडियो हम आपके लिए लाते रहें।